यूट्यूब में आप सबका स्वागत है। आज मैं टिक वेल्डिंग के बारे में बताना चाहता हूँ कि उसमें कौन कौन सी चीज़ें लगते हैं। तो दिखाते हैं। यह है कॉलेट और यह है नोजल। इससे गैस पास होते हैं। आप देख सकते हैं इसमें छोटे छोटे छेद है, इससे गैस पास होते हैं। और यह कंडीशनर रोड और ये है कैप। इन चारों चीज़ों को मिला करके इनमें वेल्डिंग होते हैं। और ये है टॉर्च। आप देख सकते हैं ये टॉर्च का बैक कैप है, इसका नाम दिया गया है बैक कैप। अभी मैं लगा के दिखाता हूँ आपको। ये बैक कैप है, ये कॉलेट है और इसमें नोजल भी है, देख सकते हैं। ये हमने लगाया। नोजल लगाने के बाद हमें पीछे से बैक कैप लगाना पड़ता है। बैक कैप लगाने के बाद हमने जैसे थोड़ा इसको टाइट कर देते हैं और फिर उसका भी एक कैप है। कैप 4 नंबर का कैप है। वैसे बहुत तरह की कैप होते हैं, 5-6। जैसे एग्जांपल में ये देखिए हमारे पास कैप भी है, तो हम कैप दिखाते हैं। ये देखिए ये 7 नंबर का कैप है, ये 7 नंबर का कैप है। तो ऐसे बहुत सारे कैप होते हैं। हमने जैसे ये कैप लगाया, कैप लगाने के बाद इसमें कंडीशनर रोड लगाना है। कंडीशनर रोड पीछे का बैक कवर खोलने के बाद कैप, फिर कंडीशनर रोड लगाते हैं इस हिसाब से और फिर इसको टाइट कर देते हैं। ये हो गया टॉर्च कंप्लीट। ये है मैक्रो स्विच। ये मैक्रो स्विच है जो ऑफ ऑन का बटन काम करता है वेल्डिंग करते वक्त। तो नमस्कार दोस्तों।